जी, मेरा नाम असद अली है और मैं रावलपिंडी का रहने वाला हूँ, बंगश कॉलोनी पीरवदाई का। और मुझे गर्दन में दर्द थी तकरीबन 4 साल पहले। तो आस्ता आस्ता कभी मैंने मेडिसिन खाई है, कभी किसी जगह से देसी लोगों से इलाज करवाया है, लेकिन हर डॉक्टर ने मुझे कहा है कि आपका ऑपरेशन होगा। फिर मुझे सीपीटी का पता लगा, इधर मैं आया हूँ तो अल्हम्दुलिल्लाह इधर से मैंने 6 सेशन लगवाए हैं और अल्लाह के फ़ज़ल से अभी मैं बहुत बेहतर हूँ। तकरीबन मुझे इस टाइम सेशन मुकम्मल होने तक तकरीबन 90% दर्द में रिलीफ़ मिला है। तो मैं सबको यही कहूँगा कि यहाँ आएँ, यहाँ से इलाज करवाएँ, ऑपरेशन करवाने से बेहतर है।